पवार की तबीयत थोड़ी बिगड़ी है, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें पुणे से, जहां पर शरद पवार की तबीयत बिगड़ी है। बारामती में शरद पवार की तबीयत बिगड़ी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुणे के अस्पताल में उन्हें लाया गया, उन्हें भर्ती कराया गया है। अभी और जानकारियां आएंगी। गले में इंफेक्शन और बुखार के चलते बताया गया है कि उनको भर्ती कराया गया है। पुणे के रूबी अस्पताल में फिलहाल शरद पवार की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है गले में कोई इंफेक्शन और खराश की समस्या थी, जिसकी वजह से उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया।